हे स्वप्न दृष्टाओ, स्टारलाइट स्टोरीज में आपका फिर से स्वागत है, जहां सोने का समय एक रोमांच बन जाता है। आज रात हम मूंगा साम्राज्य में गोता लगा रहे हैं, जहां शेली नाम की एक छोटी तारा मछली को एक बड़ी समस्या है, बहुत शोरगुल वाली। शेली को चट्टान की खोज करना, क्लाउनफिश के साथ खिलखिलाना और समुद्री शैवाल के साथ नृत्य करना पसंद था। लेकिन हर रात जब सोने का समय होता, तो शैली शांत नहीं हो पाती थी। क्यों? क्योंकि वह खर्राटे लेती थी। उसके छोटे से गुलाबी मुंह से खर्राटे और बुलबुले फूटते थे, जो नींद में डूबे समुद्री घोड़ों को डरा देते थे और क्रोधी ऑक्टोपस को जगा देते थे। एक दिन शेली की मुलाकात बुद्धिमान साधु केकड़े कोरल से हुई। काश मैं भी दूसरी तारा मछली की तरह सो पाती, शेली ने आह भरी। कोरल ने चमकते हुए कहा, शायद तुम्हारे खर्राटे सोने के लिए नहीं हैं शेली, शायद वे सपने देखने के लिए हैं। उस रात शैली ने अपनी आंखें बंद कर लीं और अपने खर्राटों को बाहर आने दिया। वाह, वे उसे एक बुलबुला नाव पर मूंगा महल के माध्यम से ले गए। अतीत में झिलमिलाते जेलीफिश के जंगल और चांदनी लहरें। वह गायन करने वाली शार्क से मिली, डॉल्फिन के साथ लुका छिपी खेली और यहां तक कि अपने फूंफकारते बुलबुले से एक चिड़चिड़ी व्हेल के पेट को भी गुदगुदाया। शैली खिलखिलाते हुए उठी, उसका दिल सपनों से भरा हुआ था। और क्या, दूसरी तारा मछली को अब उसके खर्राटों से कोई फर्क नहीं पड़ता। वे उसके बबल बोट साहसिक कार्यों में शामिल हुए, शार्क के साथ हंसते हुए और जेलीफिश का पीछा करते हुए। मूंगा चट्टान खर्राटों की एक सिंफनी बन गई। हर खर्राटे एक नया सपना बुन रहा था। तो सपने देखने वालों, अगली बार जब आप खर्राटे सुने तो छोटी शैली को याद करें। यह शायद खर्राटे नहीं, बल्कि सपनों की दुनिया की एक गुप्त यात्रा होगी। अब कसकर गले लग जाओ, अपनी आंखें बंद कर लो और अपने सपनों को उड़ान भरने दो। सभी को स्वीट ड्रीम्स।